मैंने कहा मेरे साथ लगा। ओ क्या हो गया? गलती से हो गया भाई। तेरे को पता है जुकाम हो रहा है, थैंक यू नहीं दे सकता 20 रुपए का। कपड़ा नहीं है तेरे पास? है कपड़ा नहीं है तेरे पास? है? हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू प्रैंक वीडियो में सबको स्वागत है। जैसे भाई मैं आज करूंगा भाई, मैं भाई नोज करूंगा, छीकूंगा भाई उसको, ठीक है भाई। भाई मैंने ये भाई मैंने पाउच ले लिया भाई, ठीक है। ये ना शैम्पू है भाई, मैं हाथ में लगा ना भाई, नाक में लगा के छीकूंगा भाई। तो भाई तुम वीडियो को चैनल शेयर करते हैं भाई। आज आकर वीडियो बहुत मजा, ठीक है भाई। तो वीडियो स्टार्ट कर चलते भाई। क्या है पागल वागल हो क्या? सपने में देख रहा हो गंदे गंदे? अच्छे सपने सपना देख रहे हो बैठे बैठे? वो करवा दे, वो करवा दे। हाँ स्मूथिंग तो करा सकता है ना। मैं करवा दूं ना बाल? क्या कराना है तेरे को? लड़की थोड़ी है, हैं? तू लड़की थोड़ी है। टैटू मार, टैटू हाथ पे। चल ठीक है, मैं कार्तिक से कहता हूँ टैटू बनवा दूंगी, पक्का प्रॉमिस। कितना बड़ा भी? हाँ तू मेरे को स्मूथिंग करा दे, ठीक शर्त रहे, ठीक है। गंदा बड़ा कितना जुकाम हो रहा है मेरे तो। ठीक है आगे अभी मजा आएगा ना भिड़ो। आगे क्या चीज? कहीं किया क्या भाई? जुकाम हो गया मेरे। हाँ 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 हाथ रख के छीलो ना, मारूंगी। क्या है? क्या है ये बदतमीजी क्या है? हैं? अपने बाप पे वो करके हाथ जब ठीक है तो मैं क्या करूं भाई? ठंडा नहीं पिला आपने मेरे को? मैंने पिलाया क्या? अपना चाय चाय बना दो एक कप। मैं बना चाहिए अपनी चाय। हाँ। लेकिन एक सेकंड, क्या हो गया? जुकाम ज्यादा हो गया भाई, मेरे जुकाम हो गया। ठंडा पानी मैं तो लाइन बोतल निकाल के तू लेके आया। कस्टर्ड खा जा, कस्टर्ड खा जा, खाली कस्टर्ड ठंडा था ना वो। और खा ले, जुकाम हो ले गया। टी शर्ट ले वापस अपनी अपनी कमीज ले लेना, सूख लगा तो भाई। ये देख भाई, जुकाम हो गया भाई बड़ी तेज तो। ओ ठीक है, थोड़ा आयो सारे आए अरे देख थोड़े। हाँ क्या हो गया उसमें? खा रही सो ये तो वो है आपकी अच्छी चीज है तो तुम मार को रहे पागल। मेरे बराबर से कभी खड़ा हो मैं जा रही, बैठ रहा है। नहीं मैं नहीं आ रही, मैं नहीं आ रही, तमीज ही नहीं कर में यार। नहीं बैठ रहा, कुछ कर रहा बस खुश मैं नहीं आ रही, नहीं कर रहा, नहीं आ रही, नहीं कर रहा भाई नहीं। हाँ भाई छींकने तो क्या करूं, गलती मेरी छिका दे तो। एक छिकाई बहुत तेज आ रही है। अपने कर ले कुछ, अपने कर ली कुछ। आप खुश रहो भाई, हमारी गलती खुश। बदबू आ रही है वैसे क्या चीज? जस्ट लाइक कोई जेल या क्रीम जैसी है जो स्मेल है। मैंने कहा मेरे साथ लगा। ओ क्या हो गया? गलती से हो गया भाई। गलती से हो गया ना, ये लग गई लगा लो लग ये साफ कर जाता है शोर भी गंदा कर दे, साफ करवाई दे छी गंदा। हम हेड लगी तो मैं करूं उसमें, मेरी बैटू में हेड लगी तो क्या हो गया? मतलब थोड़ी है वो। हाय हाय
मैं से मतलब रबड़ भाई, मेरे से दुख रहा है भाई। मैं भाई क्या है? क्या लग रही है? कैरी ये रखिए, क्या करा है? मैं तेरे को कैरी हूँ, तू को धोने पानी का पता लगे नहीं है, हैंकी नहीं ले सकता, कपड़े नहीं है घर में, हैंकी ले सकता, हैंकी ले सकता। अच्छी अच्छी अब देखा थोड़ा सा तो कर दूं, नहीं डाल दे। अपनी कमीज ले लेना, कर तो रहा हूं। बटन खोल कमीज की, कमीज खोल। वाह क्या सीन है। क्यों हो जा खड़ा? लो बैठ। क्यों निकल भाई? नहीं सीख रहा, बैठ जाओ आराम से। नहीं सीख रहा, नहीं सीख रहा। बैठूंगी, इसका आंसर है, इसका आंसर बैठूंगी। दिखाओ साफ कर। समझ नहीं आ रही है, क्यों रे? तुमको शर्म नहीं आ रही, समझ नहीं आ रही क्या? तुमको पता है जुकाम हो रहा है, हैंकी नहीं ले सकता 20 रुपए का, कपड़े नहीं है, कपड़े नहीं है, हैं? अब ठीक है तुम्हें क्या कह रहे हो तुम? हाथ नीचे कर। अब नेट ये बदतमीजी क्या है? जब नेट आ रही है तो भाई कंट्रोल कर लूं। फिर बदतमीजी ये अंदर तट्टी तो अंदर चल जाएगी। कपड़े तो ला नहीं सकता, फिर हैंकी तो रख ये हैंकी पता किस काम का है? हैंकी का है, मैं हैंकी नहीं करता यूज। हैंकी लेना, हैंकी आता है। हैंकी नाम की चीज बनी है, अरे ठीक है। अरे बात, अरे वो हैंकी को थोड़ी नेट उड़ गई। वो वीडियो बन रही है, वो वीडियो बन रही है। हाथ छोड़, बाल मैंने कहा हाथ छोड़। हाथ छोड़, ये बदतमीजी मत क्या कर मेरे साथ, बता रही हूँ बहुत मारूंगी। वो वीडियो बन रही है, वो वीडियो बन रही है। पागल हो क्या? चल पागल से गाड़ी लग रहा है। वीडियो अच्छी तो लाइक करना, कमेंट सब्सक्राइब करना भाई, ठीक है? इंटरनेट वीडियो, बाय बाय, टाटा।